चिड़िया और चींटी। एक गर्मी के दिन एक छोटी चिड़िया नदी के किनारे पानी पी रही थी। अचानक उसका पैर फिसल गया और वह पानी में गिर गई। वह डूबने लगी और मदद के लिए चिल्लाने लगी। पास में ही एक चींटियों का झुंड था। उन्होंने चिड़िया को संघर्ष करते देखा। एक बहादुर चींटी ने तिनके का एक टुकड़ा पानी में फेंक दिया। चिड़िया ने उस तिनके को पकड़ लिया और धीरे धीरे किनारे की ओर खींची गई। सुरक्षित होने के बाद चिड़िया चींटी को धन्यवाद देने लगी। चींटी ने हंसते हुए कहा, कोई बात नहीं, छोटे से जीव भी बड़े काम आ सकते हैं। कुछ दिनों बाद एक शिकारी जाल बिछाने के लिए पेड़ पर चढ़ रहा था। चिड़िया ने उसे देखा और शिकारी के सिर पर जोर से चहचहाने लगी। शिकारी ने चिड़िया को भगाने की कोशिश की, लेकिन वह लगातार चहचहाती रही। परेशान होकर शिकारी ने जाल को गिरा दिया और वहां से चला गया। इस तरह चिड़िया ने चींटी की मदद का बदला चुकाया। कहानी की सीख, हर किसी की मदद करनी चाहिए। छोटे से भी उपकार का बड़ा फल मिल सकता है।